काढ़ा बहुत कड़वा है, बहुत कड़वा है। और ये है कान्हा के लिए सेम मैजिक पोशन। अब कान्हा भी हरसिंगार का काढ़ा पी के आप लोग को दिखाएगा। अब मजा आएगा। अब मजा आएगा। कान्हा आ जाओ, सबको पी के दिखाना है। कान्हा को जीतना है। रुको देखे पहले ठंडा हो गया कि नहीं। हाँ मजा आएगा हार जीत के। अम्मा तो तुम्हारा मजाक उड़ा रही है। चलो ये है मैजिक पोशन। कान्हा के हाथ में है प्लेन वाटर, क्योंकि ये बहुत ज्यादा कड़वा है, कान्हा पी नहीं पाएगा। ऐसे नहीं, डायरेक्ट पूरा कटोरी खत्म करना है। चलो उठाओ। अरे भाई चलो 1 2 3 स्टार्ट। क्या कान्हा पी पाएगा? वेट क्या कान्हा पी पाएगा? हम लोग को लगता है शायद ये पी पाएगा। क्या ये मिर्ची से भी ज्यादा गंदा है? नहीं मिर्ची तो गंदा नहीं। क्या ये करेले से ज्यादा कड़वा है? चटनी से चटनी खाया जाता उसका मुंह देखिए। मत पियो। नहीं पीना ही होगा। पीला ही होगा। कान्हा का रील्स बन रहा है मम्मी। अरे मेरा बात तो सुनो, मत पियो। हो गया, देखे फिनिश हुआ। बार कान्हा चेताने आए। ओ बस जरा सा रह गया। ओ कान्हा तो जीतने वाला है। अरे ये जीत गया क्या? पानी पी सकते। अरे बहुत कड़वा है मम्मी। देखिए बस ये लास्ट है। अब ये लास्ट कान्हा ये डाला मुंह में। गुड बाय। वो वेरी गुड कान्हा, तुम जीत गए। देखे चेहरा देखे तुम्हारा। आश जाओ, अब बाबा बुला रहे, जाओ। बड़ा हो गया है कान्हा।